वीडियो एडिटिंग को 10x इंगेजिंग बनाना है तो कैपकट के ये 4 साउंड्स हमेशा यूज़ करो। फोर्थ वाला तो मेरी हर वायरल वीडियो की जान है, तो उसे मिस मत करना। नंबर 1 वूश, इससे ट्रांजिशन और टेक्स्ट एंट्रीज एकदम स्मूथ हो जाती है। नंबर 2 पॉप, जब भी कोई स्टिकर या छोटा एलिमेंट स्क्रीन पर आए ये साउंड मैजिक ऐड करता है। नंबर 3 कैमरा शटर, स्क्रीनशॉट्स और फोटोज दिखाने के लिए इससे बेटर कुछ नहीं है। और फोर्थ वाला मेरा फेवरेट माउस क्लिक, इससे आप व्यूअर्स का ध्यान किसी भी बटन या लिंक पर खींच सकते हो। इन चारों साउंड्स के नाम चाहिए तो नीचे कमेंट में साउंड लिखो, मैं लिंक भेज दूंगा। और ऐसे ही सीक्रेट एडिटिंग ट्रिक्स के लिए अभी फॉलो और सब्सक्राइब कर लो।